और मैसेज आप पढ़ लेंगे। आप अपने दोस्तों मित्रों रिश्तेदारों को सबको बताइए आप लोग कि कोई परेशान ना हो, और भविष्य में इस तरह का मैसेज आता है अगर, तो आप लोग जो है अलर्ट रहिए कि आने वाले समय में उस तरह की कोई दिक्कत होगी तो भारत सरकार की तरफ से जो दूरसंचार विभाग है वो आपको इस तरह का मैसेज देगा, तो आपको अलर्ट होना होगा। इस टाइम जो मैसेज आ रहा है उसके लिए बिल्कुल भी परेशान होने की, घबराने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है। बस केवल आप ओके कर देंगे, वाइब्रेट करना बंद कर देगा, और हाई अलर्ट एक मैसेज है। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अपने दोस्तों मित्रों रिश्तेदारों को आप शेयर कर सकते हैं।